شانه ومعصمة إلى رحمة للعالمين محمود رب المشرقين والمغربين مجد الحسن والحسين المكي المدني القرشي الهاشمي مولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد आदमा सम्पत्तिल्लाह
السلام عليك وارثا نوح نبي الله السلام عليك وارثا موسى كليم الله السلام عليك وارثا عيسى روح الله السلام عليك وارثا محمد نبي الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وآل محمد نعم دي قرباني ہے یہ قربانی صرف رسول اللہ کی شریعت کو بچانے کے لیے نہیں بلکہ 124,000 انبیاء کی جو محنتیں ہیں امام حسین نے اپنی شہادت کے ذریعے سے ان سب کو بچایا اب ایک سوال ہوتا ہے کچھ لوگ ہیں جو بہانے تلاش کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے امام حسین نے قربانی دے کے دین کو بچا دیا یزید فاسق تھا فاجر تھا شراب پیتا تھا جوا کھیلتا تھا زنا کرتا تھا اس کے ہاں حلال و حرام میں کچھ فرق نہیں تھا سب کچھ تھا لیکن کیا دنیا میں آج حرام نہیں ہو رہا ہے کیا دنیا میں لوگ شراب نہیں پی رہے ہیں کیا دنیا کے اندر بدکاریاں نہیں ہو رہی ہیں تو جب سب ہو رہا ہے تو پھر امام حسین علیہ السلام نے قربانی دی پھر آپ کیسے کہتے ہیں حسین نے اپنی قربانی کے ذریعے سے دین کو بچایا ایجان محترم فرق کیا ہے یزید جو کام کر رہا تھا وہ یزید کا کوئی تنہا کا کام نہیں تھا انڈیویجل کا نہیں تھا جب اس نے امام حسین علیہ السلام سے بیعت طلب کی تو اس کا مطلب کیا تھا کہ اس کے جتنے کالے کارنامے تھے سیاہ کارنامے تھے ان سب کے اوپر وہ امام حسین علیہ السلام کی مہر لگوانا چاہتا تھا یعنی اس کا مطلب کیا ہوتا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے نبی کے ذریعے سے جس طریقے سے ہدایت کو الگ کر دیا گمراہی کو الگ کر دیا یزید واپس اس سب کو ملانا چاہتا تھا اگر امام حسین قربانی نہ دیتے تو لوگوں کو معلوم نہ ہوتا کہ محمد کا اسلام کون سا ہے اور یزید والا اسلام کون سا ہے پھر شراب پی جاتی آج شراب پینے والا انسان جانتا ہے کہ میں شراب پیتا ہوں یہ گناہ ہے برا کام ہے لوگوں تو چھپ کے کرتا ہے جو بھی برائیاں ہیں انسان کو معلوم ہے کہ برا کر رہا ہوں لیکن اگر چونکہ یزید جو کام کرنا وہ چاہ رہا تھا کہ میں جو کام کروں وہ کام کی حیثیت کیا ہو کہ خلیفۃ المسلمین جو مسلمانوں کا خلیفہ وہ کرنا اس کا مطلب کیا یہ ساری چیزیں اسلام میں دھوکہ دینا چیٹ کرنا کسی پر ظلم کرنا کسی کا حق چھین لینا کسی کے گھر میں آگ لگا دینا کسی کی بیٹی کی عزت کو لوٹ لینا یہ سب کیا ہو جاتا کہ اسلام کو اسلام کو کون مانتا اور نہیں بات یہیں تک نہیں ہے یہ تو اس کا عمل تھا لیکن آپ دیکھیے کہ جب سر مظلوم کربلا دربار میں آیا اور اس وقت اس نے کیا کہا کہ کاش آج میرے بدر والے بزرگ زندہ ہوتے تو وہ دیکھتے کہ میں نے بنی ہاشم سے کس طریقے سے ریونج لیا ہے بدلہ لیا ہے پھر اس کے بعد میں کہتا ہے کہ نہ کوئی نبی آیا نہ کوئی وحی نازل ہوئی نہ کوئی کتاب آئی بنی ہاشم نے حکومت کو حاصل کرنے کے لیے یہ سب ڈھونگ کیا تھا اس کا مطلب کیا یزید قرآن کا انکار نہیں کر رہا ہے یزید رسول اللہ کی رسالت کا بھی انکار کر رہا ہے اور یزید اللہ کی وحی کا بھی انکار کر رہا ہے اسی لیے عزیزان محترم لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کربلا کے میدان میں کامیاب کون ہوا کربلا کے میدان میں کامیاب کون ہوا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ظاہری طور پر یزید کامیاب ہوا اور باطنی طور پر امام حسین کامیاب نہیں یزید ظاہری طور پر بھی ناکام ہوا اور باطنی طور پر بھی امام حسین کی فتح ظاہری طور پر بھی ہوئی اور باطنی طور پر بھی کیوں اس لیے کہ وہاں جھگڑا یہ نہیں تھا کہ کون کسے قتل کر دے گا کیونکہ امام حسین کوئی آدمی لے کر نہیں آئے تھے امام حسین کے ساتھ 72 لوگ ہیں وہ 72 مقابلہ کرنے 72 بھوکے پیاسے وہ مقابلہ کرنے کس کا آئے ہیں جن کا خوراک کے اوپر قبضہ ہے جن کے پاس جن کے شکم شیر ہیں یہ سب بھوکے پیاسے مقابلہ کر رہے ہیں تو امام وہاں پر جنگ کرنا چاہ رہے تھے اور اگر جنگ کرنا ہوتی تو جناب مسلم کو کوفہ کے بھیج دے محمد حنفیہ کو مدینے میں کیوں چھوڑ دے اچھا دوسری بات یہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ کوفے والوں نے دھوکہ دیا بہت توجہ چاہتا ہے محترم یہ باتیں جو ہیں آپ کو ذہن میں رکھنی ہیں یہ کہا جاتا ہے امام کو کوفے والوں نے دھوکہ دے دیا امام کوفے والوں کی باتوں میں آ گئے تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جناب امام حسین علیہ السلام جب مکے سے نکلے ہیں جیسے ہی مکے سے باہر نکلے ہیں آپ کی ملاقات فرزدق سے ہوئی ہے جو بہت بڑا شاعر ہے آپ کا اور جب فرزدق سے دعا سلام ہوئی اس نے تعجب سے پوچھا فرزند رسول
आप मक्के को छोड़ के जा रहे हैं मोहसिन हज में। इमाम ने कहा कि हाँ हमारा इरादा इराक की तरफ जाने। इमाम ने पूछा तुम आए हो इराक वालों के कूफे वालों के हालात क्या है, और उसने कहा फर्जंद रसूल, बहुत तवज्जो से सुनिएगा, फर्जंद रसूल कूफे वालों की, कूफे वालों के दिल आपके साथ हैं और तलवारें बनी उमैया के साथ हैं। यानी इसका मतलब क्या, वो दिल से तो जानते हैं कि आप माने बरहक हैं, लेकिन अगर आप जाएंगे तो वो आपका साथ नहीं देंगे बल्कि बनी उमैया की तरफ से आपसे जंग करेंगे, आपको कत्ल कर देंगे। तो इमाम अली से वापस चले जाते कि बात तो क्लियर होगी ना। या उसके बाद जब आगे बढ़े ये खबर आ गई कि जनाब मुस्लिम को शहीद कर दिया। अभी तो कर्बला नहीं पहुंचे, अभी तो कर्बला नहीं पहुंचे, और उसके पहले 8 तारीख को निकले हैं मक्के से और 9 तारीख को जनाब मुस्लिम को शहीद कर दिया गया, और कर्बला पहुंचने से पहले ये मालूम हो गया कि मुस्लिम को शहीद कर दिया गया। तो इमाम हुसैन को वहीं से रास्ता बदल देना चाहिए था, लेकिन उसके बाद भी इमाम पहुंचे। यानी इसका मतलब क्या, इमाम ये बता रहे थे कि दुनिया में जो जंगें होती हैं उसमें तलवार का मुकाबला तलवार से होता है, मैं जो जंग लड़ने जा रहा हूं उसमें तलवार का मुकाबला किरदार से होगा, तलवार चलेगी लेकिन तलवार की शिकस्त हो जाएगी और कटने वाला गला हमेशा के लिए जिंदा जावे। इसका मतलब क्या, इमाम को कोई धोखा नहीं था, कोई इसी का बहकावे में नहीं कहते, इमाम को सब मालूम था। और अब वक्त नहीं अर्ज करता कि इमाम ने खुद जाने से पहले ये बात मदीने में बता दी थी, जनाब उम्मे सलमा को बता दी, उन्हें खाके कर्बला भी दे दी, रसूलुल्लाह ने भी दे दी थी, तो ये सारी बातें इमाम को मालूम थी। अब अल्लाह ने मतलब आप सुनिएगा, इंशाल्लाह याद रखिएगा, फतह और शिकस्त का मैदान यजीद का दरबार है, जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आली मुहम्मद, अली की शहादत बैठी दरबार यजीद। यजीद अपनी फतह के जो वो समझ रहा था उसके नशे में चूर है, शराब पी रहा है, बड़ी बड़ी बातें कर रहा है, लेकिन जनाब ज़ैनब ने एक जुमला कहा, जब उसने मुखातिब करके बड़ी बड़ी बातें की, तुम ये समझते थे तुम्हारा भाई ये समझता था और हम कामयाब हो गए, सारी बातें हुई, जनाब ज़ैनब ने उसके जवाब में कहा मा रायतु इल्ला जमीला, मैं खूबसूरती के अलावा कुछ और नहीं देख रही, ब्यूटी के अलावा। इसका मतलब क्या कि तू ये समझ रहा है कि तूने मेरे भाई को कत्ल करके कामयाबी हासिल कर ली, तू नाकाम हो गया, मेरा भाई कामयाब हो गया। और एक जुमला जो जनाब ज़ैनब ने कहा है वो जुमला यजीद और यजीदियत के मुंह पर तमाचा था, कौन सा, जनाब ज़ैनब का यमनत तुलका, ए आजाद किए हुए गुलाम। ये वो तारीख आपको याद होगा, उसने अर्ज किया था कि जब रसूलुल्लाह ने फतेह मक्का में अबू सुफियान और मक्के वालों को जब माफ किया है तो क्या कहा था, इज़हबू अंतुम तुलका, चले जाओ तुम सबको मैंने माफ कर दिया, आजाद, मैंने तुम सबको आजाद कर लिया। तो यजीद वहां पर ये फख्र कर रहा था कि मैं बादशाह हूं, मुझे कामयाबी मिल गई और तुम्हारे और तुम्हारे खानदान की शिकस्त हुई और जिल्लत हुई। जनाब ज़ैनब ने क्या कहा, यबनतु लका, ए हमारे आजाद किए हुए गुलाम, तू हमसे गुफ्तगू कर रहा है। जनाब ज़ैनब ये भी बता रही है, देख वो ये तेरा किरदार है, वो हमारा किरदार था, तेरे खानदान की जंग में शिकस्त हुई थी, उसके बाद भी हमने आजाद कर दिया था और हमने कोई जंग नहीं की है, उसके बाद भी तूने हमको असीर किया है। ये फर्क है, ये है रियल इस्लाम। तो जनाब ज़ैनब बता रही है कि हमारे किरदार असीर है। और आखिरी बात, फिर जो उसका जो थोड़ा बहुत नशा रह गया था वो इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने कहा, किस तरीके से कि जब कहा गया कि इमाम अलैहिस्सलाम से लोगों ने कहा यजीद तेरे ने बातें बहुत सुन ली, इसको भी बोलने का मौका दे, हम इनकी बारे में तो नहीं क्या कहना चाहते हैं। और इमाम मिंबर पे गए और जाने के बाद इमाम ने जो खुतबा इरशाद किया, शाम दुश्मन अहले बैत का गढ़ मरकज, वहां पर इमाम सज्जाद खुतबा दे रहे हैं, नतीजा क्या हुआ कि बजने में रोने की आवाज आई,
और ये लग रहा था कि अभी इंकलाब आ जाएगा। तो फिर किसी ने मशवरा दिया यजीद को कि अजान, अजान शुरू हुई, इमाम सज्जाद अलैहि सलाम अजान को अल्लाह अकबर इमाम ने कहा अल्लाह अकबर लिल्लाह जलाल वशद व ला इलाहा इल्लल्लाह का मैं गवाही देता हूं, मेरे गोश्त पोस्त मेरा रुआ रुआ गवाही देता है कि अल्लाह जो है वो एक है, उसका कोई शरीक नहीं है। जो अजान में जिन मोहम्मद का नाम आ रहा है ये बता, ये तेरे जत्थे या मेरे जत्थे? अगर तू ये कहे कि तेरे जत्थे तो तुझसे बड़ा झूठा कोई नहीं है, और अगर ये तू कहे कि मेरे जत्थे तो फिर तू बता कि जब तू मोहम्मद की नबूवत का ऐलान हो रहा है तो तूने उनकी ज़ुर्रियत को कत्ल क्यों करवाया? यानी अभी ये कहना था ना कोई नबी आया, ना कोई वही आई, ना कोई किताब नाजिल हुई, और अब उसी के दरबार में रसूलुल्लाह की रिसालत का ऐलान हो रहा है। इमाम सज्जाद अलैहि सलाम ने बताया यजीद तू सब कुछ करने के बाद भी नाकाम हो गया, देख दरबार तेरा है, हुकूमत तेरी है, लेकिन अजान में जिसका नाम आ रहा है वो हमारे जद है, तेरे जद नहीं है। हुसैन कामयाब हो गए क्योंकि दरबार यजीद का है और कलमा हुसैन के नाना का पढ़ा जा रहा है। आज अरबईन का दिन है और अरबईन के दिन ज्यादातर अरबईन करने के लोग जाते हैं, और मेहमान जो नहीं जा सकते जहां पर वहां से करते हैं। इमाम हसन अस्सी अलैहि सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आली मुहम्मद ने जो मोमिन की अलामत बताई थी और ज्यादा भी है, लेकिन कम से कम 5 अलामत का जिक्र है, उसमें से एक ज्यारत है अरबईन। इंशाल्लाह हम यहाँ से पढ़ेंगे और हमारा जितना खुलूस होगा उसके हिसाब से हमको सवाब हो सकता है, कोई इस तरफ से पढ़े कि उसे करबला बार जाने वालों का सवाब हासिल। अब मैं 5 चीजें पढ़ता लेकिन वह खत्म हो रहा है, इसलिए मैं बस यही पर बात अर्ज करूँ कि एक सहाबी है इमाम का नाम कूफे के रहने वाले हैं, मदीने आए हैं इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद की ज़ियारत के लिए। अजान मतलब बहुत गौर से सुनिएगा, ज़ियारत और उसके बाद जो मजलिस आप कर पाते हैं जो आंसू निकलते हैं इमाम की याद में उनका मकाम है। पूरी रवायत में पढ़ो बस थोड़ा सा टुकड़ा आपके सामने। इमाम ने कहा एक कूफे के रहने, इमाम ने कहा बिस्मा तुम कूफे के रहने वाले हो? मैंने कहा हाँ। कहा तुम हमारे जद इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए जाते हो? कहा मौला बिल्कुल बहुत चाहता है, लेकिन आपको मालूम है कूफे के बाहर जो गांव पड़ते हैं उनके अंदर बहुत सारे नासिबी दुश्मन हैं, डरता हूँ मैं, मशहूर लोग ये सब जानते हैं कहीं ऐसा ना मेरी शिकायत कर दूँ कि मेरी दुश्मन। इमाम ने कहा अच्छा ये बताओ कि हमारे जद के जब मसाइल पड़े जाते हैं दिया करते हो, हमारे जद की मुसीबत को याद करते हो? बिस्मा ने कहा जब रसूलुल्लाह तो मुहर्रम आता है मैं खाना पीना छोड़ देता हूँ, इतना कम खाना खाता हूँ और मेरे ऊपर गम का वो असर होता है, मेरे चेहरे से वो आसार नमूदार होते हैं कि मेरे घर बच्चे मेरे घर वाले पहचान लेते हैं कि ये इस टाइम गम मजबूत होकर बता और मेरी आंखों से मुसलसल आंसू बहते हैं। इमाम अलैहि सलाम फरमाते हैं बिस्मा अल्लाह सुभानहू व तआला तुम्हारे आंसुओं पर रहमत करे, तुम्हारा शुमार उन लोगों में होगा जो हमारी खुशी में खुश होते हैं और हमारे गम में गमगीन होते हैं। बिस्मा इन आंसुओं की कीमत क्या है? तुम्हें इस बात का अंदाजा जब होगा कि जब तुम्हारी मौत का वक्त करीब होगा और उस वक्त तक उस वक्त तुम हमारे आबा व अजदाद को देखोगे और वो जब आएंगे और मलकुल मौत से कहेंगे कि तू इसके साथ नरमी करना, इसके साथ नरमी करना, तो मलकुल मौत तुम्हारे साथ इस तरीके से पेश आएगा जैसे कि माँ अपने बच्चे के साथ पेश आती है, तुम्हारी इस तरीके से रूह पहुंचे और उसके बाद मौत का फजा है। आपने इस
फर्श अल्लाह को बिछाया मौला हुसैन अलैहि सलाम के नाम पर, अल्लाह की सजा को कबूल करे और फिर मौका दे आप लोगों को कि इंशाल्लाह इतना बरस आप फर्श ऐसा बिछाएं, मौला हुसैन को याद करें, मौला के सदके में अल्लाह आप सबकी मुश्किलात को आसान करें। बड़ी मोहब्बत से आपने बुलाया और मैं हाजिर हुआ, कुछ मेडिकल इश्यूज होने के बावजूद मैंने कोशिश की अल्लाह की खिदमत में कुछ बात अर्ज करने की, कुछ अच्छा हो गया हो तो मौला कबूल करें और अगर कुछ कमी हो गई हो तो दिगार शहजादे ज़हरा के सदके में माफ़ करें। अल्लाह ताला बस आज अरबईन का दिन है, आप चेहलो करने के लिए जो किसका चेहलो उस अब्बास का चेहलो करने के लिए जब उन्होंने आवाज दी तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कमर को थाम के कहा अब्बास तेरे मरने से मेरी कमर। और उसके बाद जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम के करीब पहुंचे और भाई को इस हालत में देखा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अजीब कैफियत है, और जब हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम से पूछते हैं भैया कोई ख्वाहिश है कोई आरजू है तो कहते हैं आका सुना ये है कि जब पैदा हुआ था तो सबसे पहले आपके चेहरे की ज़ियारत की थी, आखिरी मर्तबा भी ये चाहता हूँ कि जब दुनिया से जाऊं तो आपके चेहरे की ज़ियारत कर लूं। कहा अब्बास ज़ियारत क्यों नहीं करते, हुसैन तुम्हारे सामने है। कहा आका ज़ियारत कैसे करूं, एक आंख में तीर लगा हुआ है दूसरी आंख में खून भरा हुआ है। हुसैन ने इतना सुना जमीन पर बला पर बैठे अल्लाह के दामन से मौला अब्बास की आंख के खून को साफ किया। अब्बास ने हुसैन कोई सवार घोड़े से जमीन पर आता है तो अपने हाथों का सहारा लेता है, लेकिन हाय मेरा मौला जब घोड़े से जमीन पाया हाथ कलम हो चुके थे। अब्बास किस तरीके से जमीन करबला पे आए, अरे फातिमा ज़हरा आई होगी, आ मेरे अब्बास आ ज़हरा तुझे लेने के लिए आ गई। जज़ाकुम रब्बुकुम जज़ा। हाँ उस कासिम का चेहलुम, उस कासिम का चेहलुम जिसका जिसके जिस्म को जिंदगी में जिसके जिस्म को जिंदगी के अंदर पामाल कर दिया गया। अरे इमाम हुसैन गए और कासिम दरमियान में है, इधर के घोड़े उधर उधर के घोड़े इधर, अरे कासिम की पसलियां टूट रही है।
वफादा कर दिया, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाए, आपने हक के वफादा कर दिया। अलो नारो बनी हाशिम के जवानों पे सलाम। और उसके बाद वो वक्त याद कीजिए कि जब मेरा और आपका मौला रुखसत आखिर के लिए आया, हुसैन रुखसत आखिर के लिए आया ना, अभी आप मजलिस कर रहे हैं अपने मौला को रुखसत कर रहे हैं ना, अगर हुसैन रुखसत के लिए आए तो रवायत क्या कहती है, इमाम जब चले तो ऐसा लगता था जैसे किसी भरे घर से जनाजा जा रहा हो, अरे दोनों तरफ बीवियां खड़ी हुई थी, आप ना जाइए, मेरे मौला ना जाइए, अरे बच्ची दामन को पकड़ के ले रही है, बाबा ना जाओ, अरे बाबा ना जाओ। और उसके बाद इमाम चले, अभी चंद कदम चले थे कि वो जो रहबार था, इमाम का जो घोड़ा था वो ठहर गया। इमाम कहते हैं मकसद तक पहुंचा दे, घोड़ा आगे नहीं बढ़ता। लेकिन उसके बाद फिर इमाम ने कहा घोड़ा आगे नहीं बढ़ा, तीसरी मरतबा कहा अरे मकसद तक पहुंचा दे, वापस आने की भी जहमत नहीं दूंगा। एक मरतबा घोड़े ने इमाम की तरफ देखा, अपने सुमो की तरफ देखा, अब जो इमाम ने देखा तो क्या देखा, अरे 4 साल की बच्ची घोड़े के सुमो से लिपटी हुई है। ए मेरे बाबा के घोड़े, लुटा हुआ काफिला शाम से चला, अंदाज बदला हुआ है, अब ज़ैनब महफिल में है, उम्मे कुलसूम महफिल में है, पर्दे के साथ बीबियां वापस आ रही है। लेकिन फर्क क्या है कि जब उम्मे रबाब मदीने से चली थी तो गोद में अली असगर था, अब अली असगर का जला हुआ झूला साथ में है। और उसके बाद अब जब बीबियां करबला के करीब आई, उनसे पहले रसूल का एक सहाबी जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी जो पहले जाहिर है करबला पहुंच गए, अरे कब्रे मज़लूम पर अपने आप को गिराया, ए मेरे मौला हुसैन, अरे मेरे मौला हुसैन तुझे किस तरीके से शहीद कर दिया गया। एक मर्तबा जनाबे जाबिर मर्सिया पढ़ रहे हैं, गिरिया कर रहे हैं कि गुलाम ने कहा आका कोई काफिला आ रहा है, कोई काफिला आ रहा है, कहा किसका काफिला है। अब जो काफिला करीब आया तो क्या देखा, इमाम सज्जाद सामने है, महफिल में बीबियां हैं, बीबियों ने अपने आप को कब्रों के ऊपर गिराया। इमाम सज्जाद आगे बढ़े, जनाब जाबिर से मुलाकात हुई, और उसके बाद अब इमाम सज्जाद ने बताना शुरू किया, ए जाबिर ये सामने जो मकाम है जो तुम दरिया देख रहे हो, यहाँ मेरे चचा के बाजू कलम हुए, इस मकाम पर मेरा Yeah, I'll say.